जो मुल्क की मिट्टी के वफादार नहीं है, जो मुल्क की मिट्टी के वफादार किसी रहम के हकदार नहीं है, वो लोग किसी रहम। तीसरा चौथा मिसरा, हमारा अकीदा हिंदुस्तान के लिए क्या है, मुलाद फरमा लें। भारत पा फिदा हो ने का अरमान है दिल में, के भारत पा फिदा हो गद्दार नहीं है, हमें लोग अज़ादार हैं, गद्दार नहीं है, के भारत पा फिदा गद्दार नहीं है, जो मुल्क की मिट्टी के हो तो ही ने मवद्दत कभी करने नहीं देता। चारों में से खुसूसी तवज्जो, तो मवदत कभी करने नहीं देता, के तौहीन मवदत
चौथा मिसरा मरने बिखरने नहीं देता, ये फैश-ए-अज़ा हमें को बिखरने हज़रत चार मिसरा आखिरी मुलाहज़ा फरमा लें। अपने घर चौथा मिसरा खुसूसी तवज्जो के मेरे घर में है पंजत मेहमान, के मेरे घर में है पंजत मेहमान। चौथा मिसरा से कह दो गरीब खा ना है, कैसे कह दो गरीब खा ना है, अपने घर सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलवात पढ़े हज़रत मोहम्मद वाले मोहम्मद। हज़रत चूंकि काफ़ी लेट है सर्दी की वजह से, और दूसरा एक बहुत बड़ा मसला है चूंकि मौलाना मौसूफ़ जी ने मजलिस ख़ताब करनी है, उनकी ममालिक का इंतकाल हो गया सुबह जब वो निकल चुके थे, लिहाजा जितनी जल्दी हो चुकी है उन्हीं की वजह से मिट्टी रोकी गई है। इसलिए क्योंकि बादशाह साहब का हुक्म था कि सलाम के दो चार पांच शेर पढ़िएगा ज़रूर, लिहाजा उनकी हुक्म की तामीर में
پانچ چھ شعر جلدی لیے سماعت فرما لیں، مطلب بطور خاص پیش خدمت ہے۔ ان سے وعدہ کیا تھا نیا کلام پڑھنے کا، لیکن ہم معذرت چاہتے ہیں چونکہ کل سے بڑا زبردست نزلے سے پوری طریقے سے ایک دم وہ ہے۔ خیر جو بھی کلام ہے آپ کے سنے، لیکن پھر میں پیش کرتا ہوں۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ۔ مطلب بطور خاص، جو عزادار سر فیش عذاب گیا، جو عزادار سر فیش عذاب گیا، کہ جو عزادار سر فیش عذاب گیا، اس کے پہلو سکینہ کا چچا بیٹھ گیا، اس کے پہلو میں سکینہ کا چچا بیٹھ گیا، جو بطور خاص ملاحظہ فرمائے، ہر کوئی کو فرشا سا نصیب نہیں ہوتا، دیکھیں کن کو نصیب ہوتا ہے۔ بطور خاص دیکھیں گیا کہ فرش مجلس کا کہاں ہوتا ہے، ہر ایک کو نصیب کہ فرش مجلس کا کہاں ہوتا ہے، ہر ایک کو نصیب مادر شہ کا جسے حکم ملا بے فرمائے مومنی گیا کہ میں خیالوں ہی خیالوں میں در جنت پہ، میں خیالوں ہی خیالوں کے عباس کے پرچم کی ہوا بیٹھ گیا، کھا کے عباس کے پرچم ایسا، صرف تین شعر کی زحمت ہے، تینوں شعر ہوا بیٹھ گیا زیادہ
ارادہ فرمائیں. نصیب کرتے کرتے جو سفر تھکنے لگا ہوئے ملاحظہ فرمائے خاص طور سے آ کے شبیر کی چوکھٹ بیٹھ گیا آکے شبیر کی چوکھٹ پہ رکا بیٹھ گیا جو عزاد. حضرات آج پوری دنیا مخالف ہے عزاداری کی, دونوں شعر خصوصی توجہ کا طالب ہوں, پوری دنیا کی طاقتیں لگی اس کو روکنے کے لیے. ملاحظہ فرمائیں, جو دیکھیں ماتم جو بھی طوفان زمانے میں اٹھا بیٹھ گیا جو بھی طوفان زمانے بدعت بدعت شرک شرک چلا رہی ہے. آخری شعر خصوصی توجہ بطور خاص ملاحظہ فرمائیں, گیا کہ ایک پل بھی نہ رکا ماتم سرور چیختے مفتی کا گلا بیٹھ گیا چیختے چیختے مفتی فاتحہ. اللهم صل
حضرت گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ کل اللہ پڑھ کے جن مرحومین کی سالے ثواب کے سلسلے سے مجلس منعقد کر ان کو بخش دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد محمد اللہم صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین مالک الدین یکن و دین کنشت میں سادر مشتاقیم سادر لسید غیر مقصود علیہ والسلام قل هو الله احد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الصمد لم يلد ولم يولد قل له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على تلک وہ غریب و دیا لاش اس کی ہم اٹھا لے تو پھر آ کیا جبرن میں پاش پاش دوڑا دے گو
قبرن میں فاطمہ کرو جو جب وہ ہٹے تو شمر ستمگار نے ہم بھی اٹھا لے لاشے عباس باوا ہم بھی اٹھا لے لاشے عباس باوا یہ ظلم یہ ستم تو بہت ناگوار جبرن میں فاطمہ کا اللہ سے دو بند کی زینب جڑ گیا بڑھ کر پیرے گھروں نے بے رحم سے کہا کیا تیرے دل سے خوف خدا جھٹ گیا شامل ہے شکلے رشتہ ہے اس کی ماں سے ہمیں بانیے جب ہم بھی اٹھائیں گے جسد پاش پا بامال ہو لے دیں گے ناک بھر کلا جبرن میں آخری بند پور زینب کے لاڈلے ہیں شہیدوں میں بے بولا کوئی کلا شیخ قاسم ہے چور دوڑانا اس کی لاش پا گھوڑا پے جابے کسی کہوں میں شہ مشرق کسی نے بھی نہ بچائی حسین کیا بے کسی کہوں میں چاہے مشرق میت کسی نے بھی نہ بچائی حسین جبرن میں حضرات مجلس کا باقاعدہ آغاز سوسخانی سے ہو چکا ہے، جو حضرات ابھی تک اس انتظار میں ہیں کہ مجلس شروع ہو تو عزا خانے میں چلے، ان تک آواز پہنچ چکی ہوگی، لہذا گزارش ہے کہ عزا خانے میں تشریف لائیں۔ جیسا کہ ہمارے گوہر بھائی نے بھی بتایا کہ مولانا موصوف کو مجلس پڑھنے کے فوراً بعد جانا ہے کہیں، اور بہرحال ان کے ہاں کسی کا انتقال بھی ہو گیا ہے، لہذا بہرحال شورائے کرام موجود ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ بات بھی ہو جائے اور جو چیزیں ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں، لہذا مختصر المختصر جتنا مختصر کر سکتے ہوں شورا حضرات پڑھ دیں، تاکہ جو نام دیا گیا ہے کم سے کم وہ بھی بات پوری ہو جائے۔ مولانا موصوف کو جانا بھی ہے، لہذا میں گزارش گزار ہوں، ایک ہمارے مہمان تشریف فرما ہے، ہادی علی صاحب سے گزارش ہے کہ آئیں، اور میں پھر کہہ رہا ہوں جتنا مختصر ہو سکتا ہے اتنا مختصر پڑھیں، کیونکہ مولانا موصوف کے فوراً جانا ہے۔ بابا دے بلند صلوات، السلام علیکم۔ بہت ہی معذرت کے ساتھ، جیسے کہ ابھی معلوم ہوا مولانا صاحب کے کسی عزیز کا انتقال ہو چکا ہے، تو اس کی مناسبت سے مولانا صاحب بہت ہی معذرت کے ساتھ۔
चार मिसरे पेश करता हूँ। इसलिए दिल में मेरे जान अभी बाकी है। इसलिए दिल में मेरे जान अभी बाकी है। करबला जाने का अरमान अभी बाकी है। करबला जाने का अरमान अभी बाकी है। और ये दो मिसरे बतरे खास हैं कि कैसे पहचानेगा किरदार अबू तालिब को, कैसे पहचानेगा किरदार अबू तालिब को। शक्ल काफिर में मुसलमान अभी बाकी है। शक्ल काफिर में मुसलमान अभी बाकी है। बहुत शुक्रिया जरा। मेरी बात रख ली भाई ने। अब मैं गुजारिश गुजारूँ जनाब एहतशाम साहब से कि वो भी बहरहाल अपनी मेज़बानी का सबूत दें, बाबा से बलन सलवात पढ़ दें। अफसरत एक सलवात और पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हजरात हम लोगों का थोड़ा मुख्तसर सा मामला रहता ही है तो और मुख्तसर कर दे रहे हैं। बहरहाल मतला और दो शेर मुलादा फरमा लें। एक सलवात और पढ़ दे पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर हुजूर मुलादा फरमाए। कैसे कैसे बताऊं दुनिया को रुतबा हुसैन का। मजा करें। कैसे बताऊं दुनिया को रुतबा हुसैन का, कैसे बताऊं दुनिया को रुतबा हुसैन का, कैसे बताऊं दुनिया को रुतबा हुसैन का। दुनिया खुदा की दुनिया पे कब्जा हुसैन का, दुनिया हुसैन की है। शेर मुलादा करे। कुरान में जगह जगह सरवर का तज़किरा, कुरान में जगह जगह सरवर का तज़किरा। कुरान है कि जिंदगी नामा हुसैन का, कुरान है के जिंदगी नामा हुसैन का। आखिरी शेर मुलादा करें। सुन सुन के लोग कारिया
انداز ہی تھا نیزے پہ ایسا حسین کا انداز ہی تھا نیزے پہ ایسا حسین کا. یہ ہماری فہرست کے آخری شعر مولانا مہدی مرزا پوری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور مختصر وقت میں اپنی بات کو مکمل کریں. باواز بلند صلوات. حضرات صرف پانچ شعر ملاحظہ فرمانا ہے. پہلے چار مصرے ملاحظہ فرمانا. کوئی مشکل بھی ہو ہم صرف علی کہتے ہیں. کوئی مشکل بھی ہو ہم صرف علی کہتے ہیں. جو نبی کہتے تھے ہم بھی تو وہی کہتے ہیں. جو نبی کہتے تھے ہم بھی تو وہی کہتے ہیں. اور آل احمد کی محبت میں جو موت آ جائے آل احمد کی ابدی کہتے ہیں. ایسے مرنے کو حیات ابدی کہتے ہیں. صلوات پڑھیں محمد. حضرات چونکہ ایک ماں باپ کے چہلوں کی مجلس ہے لہذا ایک مطلب صرف دو شعر اور یہ آج ہی میں نے اس کو مناسبت کی وجہ سے کہا. میں نے ملاحظہ فرما لیں. کیا بتاؤں آپ کو میں مرتبہ ماں باپ کا. کیا بتاؤں آپ کو میں مرتبہ ماں باپ کا. دیکھیے قرآن میں ہے تذکرہ ماں باپ کا. کیا بتاؤں آپ کو میں مرتبہ ماں باپ کا. اور خدمت ماں باپ میں عمریں گزر جائیں اگر عمر نہیں عمریں گزر جائیں. ملاحظہ فرمائیں قبلہ. کم خدمت ماں باپ میں عمریں گزر جائیں اگر پھر بھی ہو سکتا نہیں ہے حق ادا ماں باپ کا. پھر بھی ہو سکتا خدمت ماں باپ میں عمریں گزر جائیں اگر
ते माँ बाप में उम्रे गुजर जाए अगर फिर भी हो सकता नहीं है हक अदा माँ बाप का। और मक्ता मुलाजा फरमाए शमशाद भाई और उनके बिरादरान की खिदमत में कि आपके गम में ये मेहदी भी है शामिल भाइयों आपके गम में ये मेहदी भी है शामिल भाइयों आपने एक साथ ही चहलुम किया माँ बाप का आपने एक साथ ही चहलुम किया माँ बाप का। हज़रत ये थे जनाब मेहदी मिर्ज़ापुरी साहब। हज़रत एक ऐलान समाअत फरमा लें इंशाल्लाह इसी अज़ा खाने में 31 जनवरी एतवार 10 बजे दिन में अहलिया ज़फ़र अब्बास साहब के मजलिस से बरसी मुनक़िद की गई है। इस मजलिस को ख़िताब फरमाएँगे ख़तीब अहले बैत आले जनाब मौलाना डॉक्टर काज़िम मेहदी क़िबला उरूज़ साहब। आप हज़रत से इस मजलिस में शिरकत गुजारिश है। बाबा से बुलंद नारा सलावात पढ़ दें आप हज़रत। अब मैं बड़े अदब एहतराम के साथ गुजारिश गुजार हूँ आले जनाब मौलाना सैयद दानिश नकवी साहब क़िबला से कि वो ज़ेर अफरोज़ मेंबर हों। बाबा ज़बल नारे सलवात से हज़रत मौलाना का इस्तेमाल। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي خلق الانسان علمه البيان جعل له العقل والبرهان خالق الكون والمكان مالك الحسن والاحسان بارئ المن والامتنان على فقهر ودنا فرحم ثم الصلاة والسلام على النبي المكي المدني القرشي السيد البهي والسراج المضي والكوكب الدري بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الغر الميامين الهداة المهديين ما خاب والله من تمسك بهم ومن تخلف عنهم ضلا فغرقا وهوى ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قالت فاطمة الزهراء في خطبتها المعروف بالخطبة الفدكية أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد صلوات الله محمد وعلى گزارش گزار ہوں کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفور قلب حسن ابن ممتاز حسین اور مرحومہ اکبری بی بی بنت علی حسنین ان کی ارواح کو ایصال فرما دیں۔
सलावात पढ़ने मोहम्मद आले मोहम्मद। मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ आप तमाम हज़रात का, बिलखुसूस शोराए किराम का, कि जिन्होंने अपने कलाम को मुख्तसर किया। रोज़े महशर इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम की तरफ से वो बेहतरीन अजर हासिल करेंगे, लेकिन मुसल्लम हकीकत यह है कि ये ज़िक्र रुकना नहीं चाहिए, इसलिए कि यह दावा सिर्फ़ ज़बान तक ही नहीं होना चाहिए कि हमारी मौत व हयात अहले बैत के लिए है, इसको अमली जामा पहनाना ज़रूरी है कि जब इंसान पर कोई मुसीबत पड़े तो उसे करबला याद आए, और जब उसके घर में कोई खुशी हो तब भी उसे वही ज़वात मुक़द्दसा याद आएँ कि जिनके सदक़े में हमारी खुशी है और उन्हीं के सदक़े में हमारा गम। मेरे लिए एक बड़ा सख्त मरहला ये था कि इंतखाब किस मौजू का करूं, और सोच के आया था, मगर आपके अज़वाक़े आलिया को शायरी के हवाले से मैंने देखा, जौनपुर के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है, बहुत कुछ सुना है, मुनासिब समझा कि फिर मैं शहज़ादी फ़ातिमा का ही ज़िक्र करूं। हमारे बड़े ही मोहतरम उलमाए किराम भी तशरीफ़ फरमा है यहाँ पर, और मुझे ये कहने में कोई परहेज़ नहीं है कि खुतबा किराम और उलमाए किराम एक जुमला कहते हैं कि परवरदिगार आलम ने 124,000 अंबिया भेजे मर्दों के लिए और औरतों के लिए जनाब फ़ातिमा को भेजा। तो बाज़ लोग ये सोचने लगते हैं, कभी कभी ज़हन नाक़िस में ये बात आ जाती है कि शहज़ादी का ताल्लुक मर्दों से नहीं है, इसलिए कि मर्दों के लिए 124,000 अंबिया आए हैं। मैं यहाँ पर रोक के एक बात ये कहता हूँ, शहज़ादी का कमाल ही ये है कि वो उनके लिए भी नमूने अमल हैं कि जिनके लिए 124,000 अंबिया आए हैं, और उन मर्दों के लिए भी नमूना अमल है जो अपने को सुपीरियर समझें, दोनों का यानी दोनों के लिए नमूने अमल हैं। तो मैंने इंतखाब भी शहज़ादी का के हवाले से किया, और मैं मुतकस्सिद हूँ अपने इस इंतखाब में। उसकी वजह यह है कि हमारे बुज़ुर्ग उलमाए कराम मराजे ज़वील इज़ाम खुदा उनकी हिफाजत फरमाए, उनका इसरार है और सिफारिश है इस बात पर कि इन अय्याम में, जिन अय्याम से हम और आप गुजर रहे हैं, इन अय्याम में शहज़ादी का ज़िक्र ही किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा शहज़ादी का ज़िक्र किया जाए। लिहाजा मैंने इंतखाब किया शहज़ादी फ़ातिमा के खुतबे फदक में से एक जुमले का, एक जुमले का मैंने इंतखाब किया, और मैं ये बात पूरे यकीन से कह सकता हूँ, मुझे कह देने में कोई ज़र्रा बराबर भी हिचक नहीं है कि एक जुमले का इंतखाब ज़रूर किया है, मगर मैं एक घंटे में उसका हक़ अदा ना कर पाऊँगा, मैं एक घंटे में उसका हक़ अदा नहीं कर पाऊंगा। मैं क्या दुनियाए अरब के बहुत बड़े खतीब, और न ये कि सिर्फ खतीब बल्कि बेहतरीन आलिम, बुज़ुर्ग आलिम जनाब अब्दुल हमीद महाजर, बहुत बड़ा नाम है दुनियाए अरब में इस खतीब का, कि जब ये पढ़ता है तो जोंक दर जोंक लोग सुनने के लिए जाते हैं। उन्होंने किताब लिखी और किताब का उनवान ही रखा एलमु अन्नी फ़ातिमा, ऐ लोगों पहचानो कि मैं फ़ातिमा हूँ। और आप यकीन करिए कि इस किताब की जब जिल्दें शुरू हुई तो तकरीबन 7 जिल्दें तो अभी मंजर आम पे आई हैं। खुतबे का एक जुमला है, पूरा खुतबा छोड़ दीजिए, खुतबे का एक जुमला कितनी जिल्दें हुई? 7। हर जिल्द तकरीबन 400 से 500 पेजेस पर मुश्तमिल है, गौर फरमा रहे, हर जिल्द 400 से 500 पेजेस पर मुश्तमिल है, और उसके बाद 7वीं जिल्द में जिक्र ये करते हैं कि मैं लिखता जाता हूं, लगता है अभी और लिखो, गौर फरमा रहे, लगता है अभी और लिखो, और 7वीं जिल्द में ये कह के उन्होंने कलम तोड़ दिया कि मैं अब्दुल हमीद महाजिर कयामत तक भी कलम चलाता रहूं तो इस जुमले का हक नहीं अदा कर सकता। जहाँ इतने बड़े बड़े खतीब और इतने बड़े बड़े आलिम सरबतस्लीम हो, वहाँ मुझ जैसा हकीर व फ़कीर सरापे तकसीर की हैसियत क्या है?
शहजादी फातिमा के हवाले से अमानतन मैं आपके ज़ौक़े समाद के हवाले एक जुमला कर रहा हूँ कि जनाब आयतुल्लाह शेख वहीद हुसैन हुसैन वहीद खुरासानी का, जिनका मैं ख़ुद मुकल्लिद भी हूँ, बड़ा ही खूबसूरत जुमला है जो अब तकरीबन तर्जुमा हो के आप लोग तक शायद पहुँच भी चुका हो, कि जो भी शहजादी का ज़िक्र करता है या ज़िक्र का अहतमाम करता है, अल्लाह मरहूमीन के जो पसमंदगान हैं उनको सब्रे जमील इनायत फरमाए। जो भी ज़िक्र का अहतमाम करता है शहज़ादी का किसी भी हवाले से, वो चाहे खिताबत के हवाले से हो या खिताबत सुनने के हवाले से हो या मिंबर दुरुस्त करने के हवाले से हो, सफ़े अज़ा बिछाने के हवाले से हो, तबर्रुक तकसीम करने के हवाले से हो, हत्ता कि वो कैमरामैन जो मौजूद है अगर वो आने में मुतकस्सिद है और उसकी नीयत ये है कि मैं शहज़ादी के ज़िक्र में शरीक हो जाऊँ, तो पढ़ने वाले से लेकर सुनने वाला और सुनने वाले से लेकर फर्श दुरुस्त करने वाला और फर्श दुरुस्त करने वाले से लेकर आने वाले अजादार की जूतियों को सीधी करने वाला जब कोई शहजादी के जिक्र में शरीक होता है तो अल्लाह उसको सूरह कौसर के फ्यूज़ो बरकात में शामिल कर देता है। अल्लाहु अकबर। और जिसको खुदा सूरह कौसर के फ्यूज़ो बरकात में शामिल कर दे उसको मिटा कौन सकता है। भाई सलावात पढ़ दे मोहम्मद आले मोहम्मद पर, भाई उसे मिटाए कौन, उसे मिटाए कौन। और क्या फसीहो बलीग जुमला हमारी। और अब मैंने फिर कहा कि मैं अपनी बात में मुतकस्सिद हूँ, ये जुमला मैंने क्यों कहा, देखिए इस बात को समझने की ज़रूरत है। ठीक है, ये खिताबत में जुमला कहा जाता है और किसी ख़ास पस मंज़र में कहा जाता है कि 1,24,000 अंबिया आए हैं मर्दों की हिदायत के लिए और औरतों की हिदायत के लिए तन्हा फातिमा, ये जुमला अपनी जगह पे मैंने कहा ना, इंटेंशन ख़राब नहीं है, लेकिन ये तरद्दुद और इबहाम पैदा करता है कि शहजादी फातिमा का लग रहा है मर्दों से ताल्लुक़ नहीं है। तमाम मैं पूरे चैलेंज से कह रहा हूँ, पूरे इस जहान में आलमीन में सबसे सुपीरियर अगर कोई शख्सियत है अभी मखलूकात में तो वह इमाम ज़माना। अभी तो ये बात कही जा सकती है ना कि वही वो जात वो है कि जिस हम पर वाजिब है कि हम उसके हाथ पर बैत करें, यानी हम पर लाजिम है कि हम उसकी बैत करें, उसकी मारिफत को पैदा करें। इसलिए कि अगर उसकी मारिफत पैदा न की तो जाहिलियत की मौत होगी, और फरमा रहे जिहालत की भी नहीं, जाहिलियत की मौत होगी। आप सब मिलकर आइडियलाइज करें, नमूने अमल बनाएं, किसको, इमाम को, यानी इमाम की सूरत को, इमाम की सीरत को, उनकी रफ्तार को, उनकी गुफ्तार को, उनकी नशिस्त को, उनकी बर्खास्त को, उनके उठने को, उनके बैठने को, उनके बोलने को, उनके लिखने को नमूने अमल बनाएं। क्या कहना है शहजादी फातिमा का, दुनिया नमूने अमल बनाए इमाम ज़माना को, और इमाम ज़माना आवाज़ दे हमारे लिए नमूने अमल हमारी जद्दा फातिमा है। भाई सलावात पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। मैंने ऐसे इस मौजू को नहीं छोड़ दिया कि एक तरफ बाप का भी जिक्र करना है और एक तरफ माँ का भी जिक्र करना है, एक तरफ बाप का भी जिक्र होना चाहिए, माँ का भी जिक्र होना चाहिए। और मैं समझता हूँ शहजादी फातिमा में वो कमालात मौजूद हैं कि मरहूम भी मुसाब होंगे, मरहूमा भी मुसाब होंगी, मरहूम भी मुसाब होंगे, मरहूमा भी मुसाब होंगी। अब मैं इस तमहीद के बाद जिक्र कर दूँ आपके सामने कि शहजादी ने क्या कहा, अय्युहन्नास इलमू अन्नी फातिमा, अय लोगों पहचान लो कि मैं फातिमा हूं। अब यहां पे ठहर के मैं एक जुमला कहना चाहता हूं, जब किसी का नाम लिया जाए तो इसका मतलब क्या होगा, और जहां शहजादी अपने आप को पहचानवा रही हैं क्या वहां लोग जानने वाले नहीं हैं। भाई जहां शहजादी अपने को पहचानवा रही हैं वहां सारे जानने वाले मौजूद हैं, और उनके दरमियान शहजादी का जुमला कि ए लोगों पहचान लो कि मैं फातिमा हूं। असल में शहजादी अपना नाम नहीं बता रही थी, कुछ लोगों को कुछ चीजें याद दिला रही थी।
कुछ लोगों को कुछ चीज़ें याद दिला रही थी। हमारे दरमियान ऐसा होता है कि जिससे लोग आशनाई रखते हैं, जिससे लोग शनासा होते हैं, आशनाई रखते हैं, उससे आशना होते हैं, उसको जानते हैं, बूझते हैं, तो खासियत ये होती है कि जब उसका नाम लिया जाए तो नाम में खासियत ये होती है कि जैसे ही किसी का नाम लिया गया उसकी सीरत भी सामने आ जाती है। हत्ता के यहाँ भी ऐसा होता है कि बाज खोजबीन करने वाले तो ऐसे भी होते हैं कि नाम लीजिए तो वो अच्छाइयाँ कम बुराइयाँ ज़्यादा बता देंगे। हैं आप गौर फरमा रहे तो पता चला नाम में रिफ्लेक्शन होता है, नाम अक्कास होता है किरदार का। यानी अगर किसी के अंदर कमालात पाए जाते हैं तो नाम लेते ही वो कमालात आ जाते हैं। अरे दुनिया पहचाने कि शहजादी ने क्यों कहा पहचानो मैं फातिमा हूं, इसलिए कि जैसे ही शहजादी ने फातिमा कहा, अब हो ना हो मगर लोगों के जहनों में आयते तथहीर भी आई होगी। आयते तथहीर कभी मंजर गूंजा होगा, और सिर्फ आयते तथहीर का ही नहीं, आए विलायत का भी मंजर गूंजा होगा, सूरह दहर का भी मंजर गूंजा होगा, वह आते दल कुरबा हक कहू की आयत का पस मंजर भी गूंजा होगा कि पैगंबर ने आने के बाद किसके दर का रुख किया था। भाई है या नहीं? और ये सोशलिज्म के माहिरीन कहते हैं जब इंसान अपने को पहचानवाता है तो पहचानवाने की दो सूरतें होती हैं। जब इंसान अपने को पहचानवाता है तो उसकी दो सूरतें होती हैं, या तो इंसान अपने को अपने से पहचानवाता है, या अपने को अपने आबा व अजदाद या अपने करिए से, अपने कबीले से, अपने मंतिके से पहचानवाता है अपने आप को। मैं फलां जगह से हूँ, मेरे बाप फला थे, मेरे दादा फला थे। जो सोशलिज्म के माहिर हैं उनसे पूछिए तो कहते हैं इंसान के इंट्रोडक्शन के दो तरीके हैं। काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं। पहला तरीका तो ये है कि जब इंसान के अंदर खुद अपने कमालात मौजूद होते हैं, उसके अंदर फजाइल व मनाकिब मौजूद होते हैं, तो वो अपने को अपने से पहचानवाता है। और जब उसके अंदर कमालात नहीं होते या वो अभी उस मंजिल तक नहीं पहुंचा है तो अपने को अपने बाप दादा से पहचानवाता है। और शहजादी ने जब इंट्रोडक्शन कराया तो पहले अपने को पहचानवाया, अरे लोगों पहचानो मैं फातिमा हूं। नहीं, शायद मैं अपनी बात नहीं पहुंचा सका। यानी शहजादी ये बताना चाह रही थी मेरा रिश्ता की काकी बैसाखी पे नहीं है, मेरा रिश्ता की काकी यानी का और की बैसाखी पर नहीं है, इसलिए कि रसूल से तमाम रिश्ते जरूरी नहीं है कि जिक्र किए जाएं। तमाम रिश्ते वो हैं कि अगर का और की बैसाखी हटा लीजिए तो खत्म। अगर का और की बैसाखी हटा लीजिए तो रिश्ते खत्म हो जाएंगे, मगर फातिमा ने अपने आप को फातिमा से पहचानवा के बताया कि मेरी जाती हैसियत यह है कि मैं फातिमा हूं, मेरा बाप मोहम्मद है, मुस्तफा है। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, पहचानो मैं फातिमा हूं और मेरा बाप मोहम्मद मुस्तफ़ा। अब चूंकि शायरी का माहौल बना था, मैं चाह रहा हूं ऐसा ना हो कि मैं अपनी बात को पहुंचा ना पाऊं, मेरा दिल कर रहा है। और आप हौसले से सुनिए हज़रत अल्लामा इकबाल को पढ़ने का कि मरियम अज़यक निस्बते ईसा अजीज। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद आले मोहम्मद। मरियम अज़यक निस्बत ईसा अजीज, असह निस्बत हजरत जहरा अजीज। के सुना होगा आपने भी, ये हकीर भी चाहता है कि इस हकीर का नाम भी शहजादी का जिक्र करने वालों में बस शुमार हो जाए। मेरे लिए बहुत बड़ी सआदत है कि अच्छा अल्लामा इकबाल को मैं जानबूझ के इसलिए भी पढ़ रहा हूँ कि अगर मैं कहीं मीर तकी मीर को पढ़ूंगा या मैं कहीं मिर्ज़ा गालिब को पढ़ना शुरू कर दूँ तो उनके लिए तो बाज़ अफराद ने ये भी कह दिया कि जब तशय्यो का जुनून चढ़ जाता था तो इस तरह के अशार कह दिया करते थे। यानी बड़े बड़े अदीब जब मकाम अहले बैत की गुफ्तगू हो तो दूसरे को कह देते हैं तशय्यो का रंग चढ़ जाता था, नशा चढ़ जाता था तो ऐसी गुफ्तगू करते थे। तो अब हम भी सोच रहे हैं कि अब थोड़ा थोड़ा इकबाल को पढ़ना शुरू करें, थोड़ा थोड़ा। और अल्लामा रशीद तुराबी खुदा मगफिरत फरमाए, यकीनन हम लोग तो कजबज मयानी करते हैं, खिताबत करने वाले खिताबत करके चले गए।
वो कहते थे हम भी इकबाल को इकट्ठा नहीं पढ़ेंगे, नहीं हमको पता है अगर इकबाल को पढ़ना शुरू किया तो जैसा जुनून मीर तकी मीर के लिए कहा गया वैसा ही जुनून अल्लामा इकबाल पे भी तारी कर दिया जाएगा। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मरियम अज़्यक निस्बत ईसा अजीज के जनाबे मरियम की अजमत यह है कि वो एक निस्बत से जनाबे ईसा की हैसियत से अजमत रखती हैं कि वो जनाबे ईसा की माँ है। अस्सह निस्बत हजरत जहरा अजीज, मगर जनाबे फातिमा का की अजमत यह है कि वो तीन निस्बतों से जनाबे मरियम से ज्यादा अजमत वाली है। गौर फरमाइएगा, और ये एक अच्छी बात है कि इसी नज़्म में अल्लामा इकबाल ने बड़े फजाइल बयान किए हैं, बहुत ही फजाइल बयान किए हैं। यकीन जाने एक एक शेर अपने आप में पूरे पूरे खमसे और अशरे का मौजू है। एक एक शेर अल्लामा इकबाल का, यानी ये मैं बात कर रहा हूँ अल्लामा इकबाल के शेर की, अल्लामा इकबाल के शेर की बात कर रहा हूँ। नहीं तो अगर वो उलमा वो रावियों का सिलसिला जो एक एक हदीस बयान कर रहा है, अगर उन हदीसों की तशरीह की जाए तो फिर और ज्यादा का मामला है कि मरियम एक निस्बत से जनाबे फातिमा की ऐसी अजमत रखती हैं कि वो जनाबे ईसा की माँ है, मगर जनाबे फातिमा तीन निस्बतों से अजीज होती हैं। तीन अजमतें हैं जनाबे फातिमा की। और इसी इन्हीं अशआर के दरमियान जब उन्होंने कहा सीरत फरजंदहा अज उम्महात जौहरे सिदको सफा अज उम्महात, कि असल में बच्चों की सीरत जो होती है वो माँ से होती है। मेरा मजमा तवज्जो करें, बच्चों की जो सीरत होती है, सीरत फरजंदहा अज उम्महात, बच्चों की सीरत माँ से होती है। हमने ये देखा है कि अगर माँ खराब हो तो नबियों के घर का बेटा भी बिगड़ जाता है, और अगर माँ नेक है तो यजीद के महल में परवरदा बच्चा भी हुकूमत को ठोकर मारता है। नहीं, अजीब शेर है कि सीरत फरजंदहा अज उम्महात और जौहरे सिदको सफा अज उम्महात, इतना ही नहीं बल्कि सिदको सफा का जौहर माँ से है। काश मैं जौहर की वजाहत कर ले जाऊं, जहां पर तमाम फजाइलो कमालात जाकर जमा हो जाएं उसको जौहर कहते हैं। या यूं समझ लीजिए कि एक दूध एक शय है और दूध से बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। दूध से मक्खन भी बन रहा है, दूध से पनीर भी बन रही है, दूध से खीर भी बनी, और न जाने कितनी चीज़ें दूध से बना ली लोगों ने। यानी ये तमाम जितनी चीज़ें हैं अगर इनको इनकी असल देखी जाए तो कहाँ पहुँचती है? दूध। तो पता चला ये तमाम चीज़ें जा करके दूध पर ख़त्म होती हैं। और फरमा रहे हैं आप दूध पर खत्म होती हैं। अर्ज करना ये मकसूद है कि जौहरे सिदको सफा अज उम्महात, जितने भी फजाइल हैं उसका खात्मा जौहर पे जाता है, और वो जौहर जो देती है वो माँ देती है। इसीलिए तो कहा जाता है कि माशरे में अपनी बीवी नहीं अपने बच्चों की माँ तलाश करो, माशरे में अपनी बीवी नहीं अपने बच्चों की माँ तलाश करो। और यही वजह है कि सैयद रूहुल्लाह अल-मुसवी अल-खुमैनी रहमतुल्लाह ताला अलैह या रिदवानुल्लाह ताला अलैह, जब उनसे कहा गया कि आप के जनाब आप इतनी बड़ी हुकूमत से नबर्द आजमा हैं, आपके पास ना कोई हथियार है, ना सिपाही हैं, ना बच्चे हैं, क्या कौन है आपके पास और किसके बल पे आप इतनी बड़ी हुकूमत से जैसे कहा जाए नबर्द आजमा हैं? तो आपने फरमाया कि मेरे सिपाही अभी माओ के आगोश में हैं, मेरे सिपाही अभी माओ के गोद में, इसलिए कि एक यूनिवर्सिटी अच्छा डॉक्टर बनाती है, एक यूनिवर्सिटी अच्छा इंजीनियर बनाती है, मगर कोई यूनिवर्सिटी अच्छा इंसान नहीं बनाती। जो यूनिवर्सिटी अच्छा इंसान बनाती है वो माँ की आगोश है, वो माँ की गोद है। यानी जुमला हवाले कर रहा हूं, माँ की तरबियत से ही सरदारी होती है, माँ की तरबियत से ही गुलामी होती है। यानी जैसी माँ तरबियत करेगी, जैसी माँ तरबियत करेगी बच्चे के अंदर वैसे ही गुण पैदा होंगे, बच्चे के अंदर वैसे ही सिफात पैदा होंगे। यानी बकौले हजरत अल्लामा इकबाल के बच्चे के अंदर जितनी सिफात पैदा होंगी ये माँ के तरफ पलटेंगी, माँ जितनी बाकमाल बच्चे उतने बाकमाल। और मैं क्या अर्थ कर रहा हूं, जितनी माँ बाकमाल उतने बच्चे बाकमाल। यानी माँ से ही सरदारी, माँ से ही गुलामी। और ना यकीन हो तो देखना, एक माँ का बच्चा आसमान से आएगा, दूसरी माँ का बच्चा पर्दे गैब से आएगा, मगर दुनिया देखेगी जो आसमान से आएगा वो पीछे खड़ा होगा, जो पर्दे गैब से
پانی پہ مسلح بچھا کر امامت کرے گا پھر دنیا کہے گی زہرا کے فضائل کیا کہنے صلوات پڑھتے محمد و آل محمد پر یعنی ایک وہ بھی آئے گا دنیا دیکھے گی کہ زہرا کا لال کہاں کھڑا ہوتا ہے اور مریم کا بیٹا کہاں کھڑا ہوتا ہے یہ ایک بڑا مسئلہ ہے دیکھیے ظاہر ہے کہ جب بھی آپ کوئی تحریک شروع کریں تو ہمیشہ اس کے مقابل میں کچھ چیزیں ضرور آتی ہیں ابھی تو ہمارے علماء اللہ سلامت رکھے ایسا نہیں ہے میں یہ نہیں کہتا کہ مطلقاً ہندوستان میں ایام عزائے فاطمہ کے حوالے سے پروگرام ہوتے ہی نہیں تھے نہیں ہوتے تھے پروگرام الحمدللہ مگر ہاں جس اہتمام بالغ کے ساتھ اب مجالس ہو رہی ہیں اور مومنین باقاعدہ متوجہ ہیں اس طریقے سے توجہ بہرحال نہیں تھی کہ اب دھیرے دھیرے لوگوں کے اندر اچھا اب معاملہ کیا ہے اب بڑی ہڑباہٹ ہے یعنی اگر آپ ظاہر ہے کہ میری ابھی اتنی عمر نہیں ہے مجھ سے بزرگان یہاں تشریف فرما ہیں جو عمر میں مجھ سے زیادہ ہیں میں ان سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں تھوڑا سا پیچھے چلیے 10 سال قبل 15 سال قبل 20 سال قبل 25 سال قبل تھوڑا سا آپ اگر پیچھے چلے جائیں تو آپ نے دیکھا کہ اب جس شان سے فضائل بیان ہو رہے ہیں ایک صلوات پڑھیں باواز بلند تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اصل میں بچوں کی جو سیرت ہوتی ہے وہ ماں سے ہوتی ہے بچے ماں کے طرف سے شرافت لیتے ہیں بچے ماں کے طرف سے طہارت لیتے ہیں بچے ماں کے طرف سے نجابت لیتے ہیں میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں چونکہ والدین کی عیسیٰ علیہ ثواب کی سلسلے سے یہ مجلس چہلوم ہے اور اس بات کو سمجھنا ضروری ہے کہ ماں باپ کا ابھی مولانا نے بڑی اچھی نظم بھی پڑھی کہ ماں باپ کے بڑے احسانات ہیں اور اگر میں کہوں تو میری بات شاید رائے گا نہ ہوگی کہ اللہ نے رشتہ زوجیت بھی رکھا ہے اور رشتہ ابوت و بنوت بھی رکھا ہے یعنی باپ بیٹے کا رشتہ بھی ہے اور میاں بیوی کا رشتہ بھی ہے اللہ نے میاں بیوی کا رشتہ تو اختیاری رکھا ہے کہ آدمی جس سے چاہے شادی کرے اور جس سے چاہے شادی مگر یہ ہمارے اور آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم فلاں کے گھر میں پیدا ہوں گے یہ رشتہ ایسا ہے یہ قہری ہے کہ جہاں اللہ چاہے گا وہیں جو ہے انسان تو یہ رشتہ اپنے آپ میں بڑا بہت عظمت والا ہے بڑا عظیم ہے اور یوں بھی عظیم بنتا ہے کہ پروردگار عالم نے جہاں اپنی وحدانیت کا ذکر کیا ہے وہیں والدین کا بھی ذکر کیا جہاں یہ کہا کہ میرا شکریہ ادا کرو وہیں پلٹ کے یہ کہا ان اشکر لی ولی والدیک میرا بھی شکریہ ادا کرو اپنے والدین کا بھی شکریہ ادا کرو اور جب وبالوالدین احسانہ کی بات ہوئی کہ اپنے والدین پر احسان کرو تو علماء نے اور مفسرین نے اس بات کو لکھا کہ یہاں پر کہیں انسان کو غلط فہمی نہ ہو جائے کہ وہ احسان کا مطلب اردو والا احسان سمجھ لے کہ وبالوالدین احسانہ اپنے ماں باپ پہ احسان کرو اس لیے کہ عموماً اردو میں جب لفظ احسان استعمال ہو تو مطلب ہوتا ہے بنا کسی امید کے اور بنا کسی جزا کے ایک انسان کسی کے ساتھ کچھ کرتا چلا جائے یہ احسان ہے لیکن عربی میں یہ جو یہاں پر احسان استعمال ہوا یہ وہ والا احسان نہیں ہے یعنی لفظ ٹرانسفر ہو کر کے آیا مگر معنی بدل گئے عربی میں جب لفظ احسان کا استعمال ہو یعنی بالخصوص اس آیت میں یہاں معنی حسن سلوک مراد ہے یعنی ماں باپ سے اچھا برتاؤ کریں کاش میں جناب فاطمہ کی عظمت بیان کر سکوں یعنی قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو اور اس کے بعد امام بیان فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے باپ سے سنا پھر ان کے باپ نے اپنے باپ سے سنا یہاں تک کہ سلسلہ رسول اللہ تک پہنچتا ہے کہ اگر انسان کو پوری زندگی انسان اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے یہاں تک کہ اس زندگی جیسی اس کو اور زندگیاں بھی مل جائیں اور اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے تو وہ صرف اس وقت کا قرض نہیں ادا کر سکتا جو درد ماں نے محسوس کیا کاش میں اپنی بات پہنچا لے جاؤں یعنی محسوس کیا آپ نے کہ ماں باپ کا اتنا بڑا قرض ہے نہیں کر سکتا اور کبھی کبھی آج کے اس ماڈرن زمانے میں اس نئے یگ میں اس ترقی یافتہ دور میں کبھی کبھی یہ آوازیں سننے میں آ جاتی ہیں کہ ہمارے باپ نے ہم کو دیا کیا ہے ہاں ہمارے فلاں کے باپ نے دیکھیے کیا کیا چیزیں مہیا کی ہمارے باپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا اس مقام پہ ہمارے بزرگ علماء ہی یہ کہتے چلے آ رہے ہیں کچھ نہ کیا ہو
इतना किया है, इतना किया है कि माशरे में खाली वो कह दे कि ये मेरा बच्चा नहीं किसी और का बच्चा है तो सब धूली की धूली रह जाएगी। किसी मकाम पे किसी बुजुर्ग आलिम का ही है, अब मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, हालांकि यूट्यूब के दौर में इधर की उधर फिक्रें होती हैं, पता नहीं चलता लोगों को, लेकिन मेरी आदत है, मैं कोशिश करता हूं कि अगर अमानत इल्मी है कि बयान किया जाए, किसी आलिम का ही कहना है कि एक साहब थे बड़े पढ़े लिखे, MBA किए हुए, बल्कि डॉक्टरेट कर लिया उन्होंने, और साहब बोस्टन यूनिवर्सिटी में उनको इत्तेफाक से असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए, कॉलर चौड़ा करके, कॉलर टाइट करके, खड़ा करके, सफ़ेद कॉलर, चले आ रहे हैं इंडिया में, और उसके बाद निकाह की बारी आई, वो उसी फिक्र के थे, बाप ने हमारे साथ किया क्या, बाप ने हमको दिया क्या, मेहनत करके मैं वहां तक पहुंचा हूं। अब जनाब होने लगा निकाह, ढूंढ ढांड के एक लड़की मिली, और उसके बाद निकाह में जैसे ही बैठे पूछा गया आपका नाम क्या है, कहा फला, बाप का नाम, कहा जो चाहिए लिख लीजिए, जो चाहिए, अब पढ़ के आइए बोस्टन यूनिवर्सिटी से, मैं देखता हूं सर्टिफिकेट का भार ज्यादा होगा या माशरे की लानत ज्यादा होगी। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि आयात और रिवायात की रोशनी में यह बात कही जाती है कि माँ बाप का इतना एहसान है, इतना एहसान है, इतना एहसान है, इतना है। मैं बार बार तकरार कर रहा हूं इसलिए कि मेरा मकसद है कहीं तक ले जाना, इतना एहसान है कि बच्चे अगर 7 जिंदगियां भी ले लें तो माँ के उस दर्द का एहसान नहीं चुका सकते या बाप की जहमतों का अजर नहीं अदा कर सकते। अल्लाह रे फातिमा पता नहीं बाप की कैसी खिदमत की कि बाप ने अपनी जबान से कह दिया मेरी बेटी फातिमा मेरी माँ का दर्जा रखती है। भाई सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। फिदा हा अबूहा, अरे फातिमा मेरी बेटी उस पर उसका बाप फिदा हो जाए। कायनात में ऐसी बेटी भी तो लाके दिखाओ भाई, कायनात में ऐसी बेटी भी तो लाके दिखाओ। कभी कभी मैं मुतखस्सिद था, वो बात रह गई थी, उसको पूरा करना चाहता हूँ। तैयार होइए, आमादा रहिए, पढ़िए, पुराने उलमा को पढ़िए, उनकी तकारीर को सुनिए, खुतबा फदक को सुनिए, इसलिए कि अब इश्कालात की भी बारी आ रही है। आइंदा साल से आप लिख लीजिए कि ये चीज़ें भी आना शुरू हो जाएंगी, जैसे इस बार सहाफत में भी कुछ चीज़ें आई हैं, आइंदा से तैयार रहिए। इसलिए कि ये जैसे मुहर्रमुल हराम में आपने देखा एक ज़माने तक फैशन चला था पैंचा ऊंचा हो जाने का, फैशन चल गया था कि वो पैंचा ऊंचा हो गया, पता चला क्या हुआ, 12 फात मनाना छोड़ दिया। क्या हुआ साहब, उन्होंने मिलादुन नबी मनाना छोड़ दिया, वो फला मसलक से हो गए। आप किसी मसलक से रहिए, हमारा कोई आपसे बैर नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं है, और फरमाइएगा। लेकिन धीरे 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 आपने देखा कि अब आप सुनते हैं यूट्यूब पे तो पता चला देखिए फलां आलिम है और क्या हक बातें कर रहा है। मतलब पता चला सखावत हुसैन साहब देवबंदी आप सुन रहे हैं पाकिस्तान के, देखिए कितनी अच्छी बातें कर रहे हैं, ये बातें आमतौर से वो लोग नहीं करते हो कर रहे हो। ये बात मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, माशाल्लाह हमारे दरमियान उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा है, ये पूरी जिम्मेदारी से इस बात को कह रहा हूँ पैगाम के तौर पर के, और ये दर्द भी है कि हमारे यहाँ जब कोई प्रोजेक्ट पूरा किया जाता है हौजात में, फ़ज़ाए हौजात में, या कोई थीसिस पूरी की जाती है तो उसमें कैद ये लगाई जाती है कि अगर आप सोर्सेज लेकर के आ रहे हैं अपनी थीसिस में तो 50% सोर्सेज आपके अपने मकतब फ़िक्र से होने चाहिए और उतने ही सोर्सेज आपके दूसरे भी तरफ से होना चाहिए। यानी अगर मैं ऐसी थीसिस लिख के लेके जाऊं जिसमें हवाले सिर्फ अपने ही किताब के हों तो उसकी कीमत कम हो जाएगी। और मैं ये बात पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, जो अफराद भी लखनऊ और सहारनपुर गए हैं जाइए, ज़रूर जाइए, और जो बड़े बड़े जामियात हैं उनकी लाइब्रेरीज जा कर के देखिए। आपको बहुत तवज्जो से सुनिएगा, फिर कह रहा हूँ शायद आपके काम की इसमें बात हो। यह हकीर सतालिब इल्म कि जब आप मकतबे में जाएंगे, उनकी लाइब्रेरी में जाएंगे और नज़र डालना शुरू करेंगे तो आपको मिलेगा कि शियों की किताबें हैं ही नहीं। बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज की बात कर रहा हूँ, शियों की किताब है ही नहीं। और मैं ये बात पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि आप अपने ही शहर के एक मदरसे में चले जाइए, अपने ही शहर के मदरसे की लाइब्रेरी में जाइए, जितनी शियों की किताब मिलेंगी उतनी ही बरादरान अहले इस्लाम की किताबें मिलेंगी, जितनी इधर की मिलेंगी। शिकवा यही है कि जनाब हमको पढ़ते नहीं है मगर शौक है हमारे बारे में फतवा देने का। भाई सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, एक सलावात पढ़े ना बावाज़े बुलंद। यानी एक तो कसूर यह है कि हमको पढ़ते ही नहीं,
और फिर उसके बाद शौक है फतवा देने का। भाई जो अफराद इस बात की आवाजें बुलंद कर रहे हैं कि मसलन ये फिरका जो है वो कुफ्र की तरफ जा रहा है, काफिर हो गया है, मैं बराबर ये कहता हूं कि हम तमाम जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहता है, वो हमारा दीनी भाई है। हमारा जिसके जबान से भी ला इलाहा इल्लल्लाह जारी हुआ, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह जारी हुआ, वो हमारा भाई है। मगर हम भी इतना डिजर्व करते हैं कि कम से कम हमको भी काफिर तो ना कहिए भाई, कम से कम हमको काफिर ना कहिए। अच्छा, कुफ्र की दलील क्या है? का कुफ्र की दलील ये है कि मसलन गदीरी स्कूल ऑफ थॉट के मुकाबले में एक दूसरा स्कूल ऑफ थॉट खड़ा हुआ था, उसको नहीं मानते। भाई यही तो कुफ्र की दलील है, इसके अलावा क्या है आप मुझे बता दीजिए। यही दलील बनाई जाती है कि गदीरी स्कूल ऑफ थॉट के मुकाबले में जो उसके मुकाबले में एक टीम खड़ी हुई उसको नहीं मानते, लिहाजा जो है वो काफिर है। भाई मेरा सवाल ये है कि अगर तारीख के आईने में किसी ने उस सिलसिले का इनकार ना किया हो तब तो थोड़ी सी बात संगीन है। मैं अपने छोटे भाइयों तक पहुंचाना चाह रहा हूं कि अगर किसी ने इस गदीरी स्कूल ऑफ थॉट के मुकाबले में सकीफाई स्कूल ऑफ थॉट जो खड़ी हुई अगर किसी ने उसका इनकार ना किया हो तब तो आप हम पे कुफ्र के इल्जाम लगाइए। मगर अगर कोई ऐसा जी आला खड़ा हो जिसने उसी पीरियड में उस स्कूल ऑफ थॉट पर थूक दिया हो, उसको नकार दिया हो, तो मुझे कहने दीजिए या तो ऐसी शख्सियत के बारे में बोल के दिखाइए। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद आले मोहम्मद। देखिए ये इन अय्याम का राज ये भी है, मसलन हिंदुस्तान में एक मस्जिद को मुनदिम किया गया, हर मुसलमान को तकलीफ हुई और होना भी चाहिए, बल्कि मुसलमान ही क्या, हमने ये भी देखा कि वो जो मुसलमान नहीं भी था मगर अपने पहलू में दर्द वाला दिल रखता था तो उसने भी प्रोटेस्ट किया कि नहीं गलत बात है, आपने किसी के आस्था के स्थल को कैसे गिरा दिया। हुआ या नहीं हुआ कि मंदिर मस्जिद को गिराया गया सारा देखिए समझिएगा, याम अजाए फातिमिया कितना अपने आप में कितनी अहमियत रखते हैं। सारा मामला यह हुआ कि सारे मुसलमाना ने जहां यानी मुसलमाना ने हिंदुस्तान ने दिल लगाया सुप्रीम कोर्ट से कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होगा वो मान्य होगा। यही तो हुआ ना, हमको हिंदुस्तान की न्याय प्रणाली पर पूरा भरोसा है, जो आएगा वो हमें तस्लीम होगा। सबने कहा काश इतना भरोसा अल्लाह पे किया होता, और हमें भी तकलीफ है, कौन बदबخت होगा जो जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और मस्जिद के गिर जाने का अफसोस ना हो। और बड़ी अजीब बात है, मुझे आखिरी आदमी तक तवज्जो चाहिए इस फिक्र के पहुंच जाने पर, बड़ी अजीब बात है कि जब सुप्रीम कोर्ट में जजेस की बेंच जब बैठी तो उन्होंने एक अजीब फैसला दिया। उन्होंने फैसला ये दिया कि कोई मंदिर नहीं तोड़ी गई। अच्छा, जब कोई मंदिर नहीं तोड़ी गई तो इसका मतलब क्या निकला? जब कोई मंदिर नहीं तोड़ी गई तो इसका मतलब वहां मस्जिद थी, तो जब मस्जिद है तो मस्जिद बनी रहने दीजिए। कहा नहीं नहीं, वो एक खबर वाहिद लेके आए, काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं, वो एक चीज लेके आए कि नहीं वो मेजॉरिटी की आस्था का मामला है। तो अब कानून के जानने वाले कह लगे हाँ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में यह भी कहीं मेंशन है। खबर वाहिद पता नहीं कहां से उठा लाए कि मेजॉरिटी की आस्था। भाई वहां कोई मंदिर नहीं था, जब मंदिर नहीं था तो मंदिर तोड़ी नहीं गई, जब मंदिर तोड़ी नहीं गई तो अब मस्जिद क्यों तोड़ रहे हैं? कहा नहीं, बात तो आपकी सही है, सारे सबूत सारे रेफरेंसेस सारे गवाह आपके फेवर में हैं, मगर फैसला आपके खिलाफ जाएगा। काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं, फैसला आपके खिलाफ जाएगा। क्यों? कहा मेजॉरिटी की आस्था। अब सारे मुसलमानों का दिल दुखा कि ये कौन सी बात है भाई, जब सारे सबूत हमारे फेवर में है तो फैसला भी हमारे हक में होना चाहिए। अब मुसलमान कह रहा है फैसला तो हो गया मगर हमें मंजूर नहीं है, दोबारा नजर की जाए, हमारा दिल दुखा है, हमको तकलीफ हुई है। मियां आप समझ में आया, जब सारे सबूत अपने हक में हो और फैसला खिलाफ दिया जाए तो तकलीफ होती है। भाई यही हम कह रहे हैं, शहजादी दरबार में गई, सारे सबूत शहजादी के हक में थे, सारे गवाह शहजादी के हक में थे, एक खबर है वाहिद की बुनियाद पर इतना बड़ा फैसला सुना दिया।
किया तो जो 1400 साल से तकलीफ हम झेल रहे थे, साल से अब समझ में आया जिस तकलीफ को आप ना बर्दाश्त कर सके, हमारे बुजुर्गान 1400 साल से उस दर्द को कैसे अंदर लिए जी रहे हैं। और फिर उसके बाद बात यह है कि वो सिलसिला तो काफिर और कुफर है। मैं जानबूझ के यहाँ पे अर्ज कर दूँ आपके सामने कि जामे अल अज़हर के बहुत बड़े मुफ्ती गुजरे हैं जनाब महमूद शलतूत, डॉक्टर महमूद शलतूत, बहुत बड़े यानी वाइस चांसलर थे अपने ज़माने के, बहुत बड़े आलिम थे। अब मैंने तो ज़माना कुम में नहीं देखा, उनकी किताब पढ़ी, अपने बुज़ुर्ग उलमा से असातीज़ से सुना है कि जब शलतूत साहब का इंतकाल हुआ मिस्र में, तो उस वक्त जिनकी ग्लोबल मर्जियत थी आयतुल्लाहिल उज़्मा जनाब हज़रत बुजर्दी रिदवानुल्लाह ताला अलैह, तो उन्होंने बाकायदा उनकी मजलिस फातिहा मुनाकिद की थी। आप गौर फरमाइएगा, वो बरादरे अहले सुन्नत थे मगर उनकी मजलिस फातिहा कहाँ हुई? मासूमा के हरम में। क्यों? कहा वो आपस में मुरासलात होते थे, खतो किताबत होती थी। उनके योगदान में एक महत्वपूर्ण योगदान ये है कि उन्होंने जो जाफरी फैकल्टी बंद थी, यानी हमारा स्कूल ऑफ थॉट जो है मकतबे जाफरी, ये जो बंद था इसको उन्होंने खोला। ये कहा कि भाई अगर यही बंद कर देंगे तो मामला चलेगा कैसे? यानी ये बाकायदा किताब में लिखा है कि जिस दस्तरखान से रेजा चीनी की हो उनकी फैकल्टी तो खुली रहे और उनके उस्ताद की फैकल्टी बंद कर दी जाए, तो उन्होंने इस फैकल्टी को खोल दिया। नतीजा ये हुआ कि एक डेलीगेशन उनके पास गया, ये किताबी बात कर रहा हूँ, जा करके आप इसको देख सकते हैं। एक डेलीगेशन उनके पास गया और जाके कहा साहब आपने कैसे खोल दिया ये मकतबे, यानी ये फैकल्टी जाफरी फैकल्टी आपने क्यों खोली? कहा मुश्किल क्या है? कहा ये तो काफिर हैं। खूब दलील, भाई आप एक दावा कर रहे हैं दलील होनी चाहिए। का दलील ये है कि ये तो गाली देते हैं असहाबे कराम को। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मेरी बात हुई है इनके जो ग्रेट स्कॉलर हैं, सबसे बड़े जो इनके मर्जा हैं, सबसे बड़े आलिम हैं, उन्होंने साफ साफ कहा है कि गाली गलौज उनके। हाँ, मसलकी इख्तिलाफ ज़रूर है, यानी वहदत का मतलब मौकिफ का बयान, ऐसा नहीं कि मौकिफ ना बयान किया जाए, गौर करिएगा, ऐसा ना हो कि मौकिफ ना बयान किया जाए। लिहाजा उन्होंने कहा अपनी बात को रखा कि वो हाँ सकीफाई स्कूल ऑफ थॉट को नहीं मानते, उस सिलसिले को फॉलो नहीं करते, इसलिए कि उनके यहाँ सिलसिला चल रहा है गदीर से। लेकिन ये बात गलत है कि उनके, और ये हकीकत भी है कि हमारा मकतब किसी को गाली गलौज करना, गाली वो बकते हैं जिनके यहाँ मंतिक नहीं होती, जहाँ इल्म नहीं होता वहाँ मुँह से गालियाँ निकलती हैं। जो मकतब पूरा जिसकी सलाबत व मतानत इल्म व मंतिक पर कायम हो उसको फॉलो करने वाले गालियां नहीं बकते। और फरमाइएगा, मैं एक आप तक एक फिक्र पहुंचाना चाह रहा हूं, हमारे बच्चों के जहनों में बात महफूज होना चाहिए। उन्होंने कहा बुलाओ भाई, कौन है तुम्हारे दरमियान उस डेलीगेशन का, तुम्हारा नेता कौन है, तुम्हारा मेन कौन है, मुखिया कौन है? एक साहब आगे आए, ये मुखिया हैं। कहा भाई क्या है तुम्हारा, तुम्हारी दलील क्या है? कहा हमारी दलील ये है कि वो इसलिए काफिर हैं कि वो सहाबा इकराम को गाली देते हैं। कहा अच्छा, ये दलील है तुम्हारी? कलम मंगाया, कागज मंगाया, अच्छा हुआ मदीना नहीं था। कलम मंगाया, कागज मंगाया और उनसे कहा यहाँ बैठो, उनका जो मुखिया था कहा यहाँ बैठो, क्या कह रहे हो? काशियों की कुफ्र की दलील ये है कि वो सहाबा को गाली देते हैं। कहा जो कह रहे हैं वो उसको लिख के दे दो, काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं। कहा जो कह रहे हो बस उसको राइटिंग में दे दो। आप यकीन जाने कलम छोड़ के खड़ा हो गया, कहा मैं लिख नहीं सकता, कहा मैं लिख नहीं सकता। आप सुनिए राज क्या है, क्या उसने क्यों नहीं लिखा? वो अच्छी तरह जानता था, अगर मैंने लिख दिया कि सहाबा को गाली देने से मसलन जो नहीं देना चाहिए, बार बार कर रहा हूं, जो नहीं देना चाहिए सहाबा को गाली देने से कोई काफिर होता तो नीचे लिखा जाता, कब ये बताओ वो सबसे पहले कौन बदबख्त था जिसने रसूल के जलीलुल कद्र सहाबी अली मुर्तजा को गाली दी। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर हमारे बारे में नजरिया, हमारे बारे में क्या किसी के बारे में भी नजरिया कायम करना हो तो पहले उसको पढ़ा जाता है।
जब तक उसको पढ़ा ना जाए तब तक आप उसके बारे में नजरिया कायम नहीं कर सकते। और फिर आप उस मकतबे फिक्र के बारे में नजरिया कायम कर रहे हैं जिस मकतबे फिक्र के ऊपर मोहर फातिमी है, फातिमतुज़्ज़हरा की मोहर है इस मकतबे फिक्र के ऊपर। के अजब अंदाज से बात ऐसा ना हो कि नामुकम्मल रह जाए, मैं बात को मुकम्मल करना चाहता हूँ कि जो अल्लामा इकबाल ने पहचानवाया तो अजब अंदाज से पहचानवाया है कि जब ये कहा कि फातिमा की अजमत यह है कि मरियम की अजमत यह है कि वो एक निस्बत से अजमत रखती हैं ईसा के मां, और फातिमा तीन निस्बतों से अजीम हैं कि वो आगे उन्होंने बयान किया। वहाँ पर जो तीन निस्बतें जिक्र की बड़ी खूबसूरत, फरमाया नूर चश्मे रहमतुल्लिल आलमीन, के फातिमा की पहली अजमत यह है कि वो उसकी ज़ात के जिसकी ज़ात आलमीन के लिए रहमत थी, उसकी आँखों की बीनाई ठंडक है। इंसान की आँखें बड़ी खूबसूरत हों, बड़ी बड़ी आँखें हों, मगर उसमें बीनाई ना हो तो आँखें किस काम की हैं। नूर चश्मे रहमतुल्लिल आलमीन आ इमाम अव्वलीन व आखरीन, उसकी बेटी हैं कि जो रहमतुल्लिल आलमीन है यानी आलमीन के लिए रहमत है, वो अव्वलीन व आखरीन का यानी पहली जो निस्बत बयान की वो ये है कि आप रहमतुल्लिल आलमीन की बेटी हैं। गौर फरमाइएगा, ये निस्बत जहनों में महफूज होनी चाहिए। दूसरी निस्बत क्या रखी, का दूसरी निस्बत के बान हुए आ ताजदार हल अता मुर्तजा मुश्किल कुशा शेरे खुदा, के उसकी बीवी हैं जिसके सर पे हलअता का ताज है। तो पहली जब हजरत अल्लामा इकबाल ने तारुफ कराया, इंट्रोड्यूस कराया, तो यही कहा कि फातिमा की तीन अजमतें हैं। पहली अजमत तो यह है कि वो रहमतुल्लिल आलमीन की बेटी है, दूसरी अजमत यह है कि वो ताजदार हलअता की जौजा है। माँ दरे यहां मरकजे परकार इश्क, माँ दरे यहां काफिला सालार इश्क, के वो उसकी माँ है कि अगर इश्क का दायरा बनाया जाए तो दायरे का मरकज, या लफ्ज़ों को बदलूं कि जो अफराद ज्योमेट्री से वाकिफ़ हैं अगर दायरे को चेक करना हो कि दायरा सही है या नहीं, वृत्त और सर्कल सही है या नहीं, तो सेंटर से मापा जाता है, सेंटर से पता किया जाता है दायरा सही है या नहीं। अगर सेंटर सही नहीं है तो दायरा सही नहीं है। यानी अल्लामा इकबाल बयान यह करना चाह रहे हैं कि इस्लाम का दायरा चाहे जितना बड़ा हो जाए मगर मरकज आले मोहम्मद ही रहेंगे। इस्लाम का दायरा चाहे आप मालिकी रहिए, शाफई रहिए, हम्बली रहिए, हनफी रहिए, अपनी अपनी फिकों पे चलिए, मगर ये देखिए कि अपनी फिकों पे अमल करके आले मोहम्मद से करीब हो रहे हैं या दूर हो रहे हैं। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, भाई करीब हो रहे हैं या दूर हो रहे हैं। तो अजब तीन निस्बतें जिक्र कर दी हजरत अल्लामा इकबाल ने। पहली निस्बत ये जिक्र की कि जनाबे जनाब मरियम के हवाले से कहा कि मरियम एक निस्बत से अजमत रखती हैं कि वो जनाबे ईसा की माँ है, जबकि फातिमा तीन अजमत के एतबार से जनाबे मरियम से बुलंद व बरतर हैं। पहली तो यह है कि आप रहमतुल्लिल आलमीन की बेटी हैं, दूसरी निस्बत यह है कि आप ताजदार हलअता की जौजा हैं, तीसरी निस्बत यह है कि आप मरकज परकार इश्क की माँ हैं, आप काफिला सालार इश्क की माँ हैं। आप गौर फरमा रहे ये तो अल्लामा इकबाल हैं, मगर मीर अनीस ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कहा कि कागज पे पहले सूरह मरियम को दम करूं, कागज पे पहले सूरह मरियम को दम करूं तब फातिमा की इस्मत व इफ्फत रकम करूं। नहीं, शायद मैं अपनी बात नहीं पहुंचा सका। आपने महसूस किया वो तारुफ कराया हजरत इकबाल ने, ये तारुफ कराया मीर अनीस ने, जिसके बुजुर्ग जैसा बीज बोते हैं उसके बच्चे मारिफत की उसी मंजिल पे होते हैं। काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं। उसके बच्चे, मैं बार बार कहता हूं, अगर इन बुजुर्ग उलमा और मुहद्दिसीन ने ये बड़े बड़े आसार न छोड़े होते, कौन जानता कि कौन है फातिमा, कौन जानता कौन है अली। भाई कुरान मजीद को छोड़ दीजिए तो कुरान मजीद के अलावा जितनी भी किताबें हैं सब किताबों में जाफ़िशानी खूफ़िशानी अरकरेज़ी उन उलमा और मुहद्दिसीन की है जिन्होंने सीना बसीना इस आसार को हम तक पहुंचा दिया। अगर न पहुंचाते तो अल्लामा इकबाल का इंट्रोडक्शन तो रह जाता।
मगर एक इंट्रोडक्शन छूट जाता कि जब अल्लामा इकबाल पहचानवाते हैं तो कहते हैं फातिमा की अजमत यह है कि फातिमा रसूल की बेटी हैं, फातिमा की अजमत यह है कि फातिमा अली की बीवी हैं, फातिमा की अजमत यह है कि फातिमा हसन की माँ है, हुसैन की माँ है, मगर जब अल्लाह इंट्रोडक्शन कराता है तो कहता है हुम फातिमा तो व अबूहा व बालोहा व बनूहा, इसमें फातिमा है, फातिमा के बाबा हैं, फातिमा के शौहर हैं, फातिमा के बच्चे। अब पहचाना, अगर बेटी कमाल हो तो घर के लिए तारुफ का मरकज बन जाया करती है। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। बेटी अगर बाकमाल हो तो घर में इंट्रोडक्शन का मरकज बन जाती है। और मैं यहाँ से दो तीन पैगामात देने हैं, अब जाहिर है कि मुझे जाना भी, मैं बहुत माजरत खा हूँ, बयान करना था, जहन भी थोड़ा सा उलझ गया था, लेकिन आपकी हौसला अफजाई ने बड़ी हिम्मत अफजाई की और मैं अपनी बात कहने पर अल्हम्दुलिल्लाह एक हद तक आमादा हुआ कि अपनी बात आप तक पहुँचा। पैगामात हैं दो तीन, वो आप लेते जाइए। इस साल मैं जहाँ जहाँ भी अय्याम अज़ाए फातिमा के हवाले से मैं गया हूँ, इन मैसेजेस को ज़रूर मैंने पहुँचाया। इस वक्त ये जो हम और आप चीज़ें देख रहे हैं ना, पहले की जहालत जिक्र होती है कि ज़माने जाहिलियत में ऐसा होता था कि लड़कियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। लेकिन पैगंबर इस्लाम की हदीस है गौहर साहब कि इन्नी बुइस्तु बैनल जाहिलियतैन, मैं दो जाहिलियत के दरमियान मबूस हुआ हूँ। लाउखराहुमा शर्रु मिन उलाहुमा, और ये जो आने वाले ज़माने की जिहालत है ये मेरे ज़माने से ज़्यादा बदतर है। मैं बहुत हौसले से बयान कर रहा हूँ, काश मेरी बात मेरे छोटे भाइयों तक पहुँच जाए। बड़े इस गुफ्तगू से बुलंदोबाला है बर्तन। क्या फरमाया रसूलुल्लाह ने, आने वाले ज़माने की जाहिलियत मेरे ज़माने से बदतर है। उस ज़माने में तो लड़कियों को ज़िंदा दरगोर किया जा रहा था और इस ज़माने में हम अपने घर की आबरू को सड़क पर लेके आ रहे हैं। गौर फरमाइएगा, एक जुमला है जो आपके हवाले करना है मुझको, जो हकीकत है हमारे, वो ये तरक्की के नाम पे, फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे क्या नहीं किया जा रहा है, गोरख धंधा। और हद ये है कि पर्दा करने वाले अफराद को कहा जाता है बैकवर्ड सोसाइटी, पिछड़ा जमाना, पिछड़े हुए लोग, पिछड़ी हुई फिक्र। ये सारी चीज़ें हैं कि जिनको बाकायदा तौर से कहा जाता है। वो अफराद जिनको बड़ा घमंड है अपनी पढ़ाई लिखाई पर, अपनी तरक्की पर, मैं उनको ये बात इस मिंबर से कह रहा हूँ, जिसको भी फ़ख्र हो, मैं इस मजमे की नहीं बात कर रहा हूँ, बाहर कभी लाइब्रेरी जाइए और लाइब्रेरी में जाके किताबें देखिए और पूछिए कहाँ हैं इसके लिखने वाले और कहाँ हम। और फरमा रहे तरक्की याफ्ता ज़माना। आपके सामने मैं अर्ज़ करूँ, 377-497 हिंदुस्तान में दफा पास हुई, यानी छोटे भाइयों के लिए अर्ज कर रहा हूं, यानी अब इंडियन कोर्ट ने मान्यता दे दी कि अगर कोई साहिबा शादी के बाद भी किसी के साथ रिश्ता कायम करना चाहती हैं, फिजिकल रिलेशनशिप में है, तो शौहर उनको मना नहीं कर सकता। आमादगी है ना, इस्लामी कल्चर की अहमियत समझें। और फिर उसके बाद यही नहीं, मर्द मर्द भी अगर शादी करना चाहें आपसी सहमति से तो आप अम्मा अब्बा भी रोक पैदा कर सकते हैं, तरबियत नहीं कर सकते। यानी कंप्यूटर हम बनाए और आप अपने हिसाब से सॉफ्टवेयर डालेंगे उसमें। और फरमा रहे ये, अब मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूं अपने जवानों से, अपने भाइयों से, दस्ते अदब जोड़ के, ये बताइए जिन लोगों ने इस कानून को पास किया क्या वो जाहिल थे? अनपढ़ थे? पढ़े ही लिखे तो है ना। ऐसी पढ़ाई लिखाई पे लानत हो जो इंसानी अकदार को वहां से यहां ले आए। और आप धोखा देते हैं, इट्स नेचुरल, ये तो नेचुरल चीज है ना, ये तो नेचुरल चीज है। अगर नेचुरल चीज है तो हमें जानवर में तो नहीं नजर आया कि कभी बकरे बकरे भी। भाई सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं बहुत हिम्मत करके बह कर रहा हूं, यह नेचुरल नहीं है, यह तुम्हारा बनाया हुआ एटमॉस्फेयर है।
यह तुम्हारा अपना बनाया हुआ एटमॉस्फेयर है, गौर फरमा रहे हैं, यह इंसान का अपना बनाया हुआ कल्चर है। वाइल्ला कुदरत के उसूल तो बहुत अनमोल हैं, अगर कुदरत के उसूल अनमोल ना होते तो आज भी 80% 90% बल्कि 95% सोसाइटी इससे घबराती नहीं, इससे नफरत ना करती, इससे कराहियत ना करती। यानी कब इसके कि हम ये कहें कि इस्लाम ने इसको महफूज किया है, हम ये कह सकते हैं कि अक्ल इंसानी इसे कबूल नहीं करती। यानी ये मैं जानबूझ के अर्ज कर रहा हूं कि गूगल पे जाइए, सर्च करिए, एक लफ्ज जाके सर्च करिए, आर्टिस्ट शिट। क्या? आर्टिस्ट शिट। इटालियन एक आर्टिस्ट गुजरा है 1961 में, बड़ा पढ़ा लिखा, आप यकीन करेंगे, यानी जिस चीज को खा के आप सुबह जाके निकाल आते हैं। मैं तरक्की का जानबूझ के अर्ज कर रहा हूं, एक मैं मुतकस्सिर हूं इस चीज को कहने में, मगर जिस गलाजत को आप जाके निकाल आते हैं, उसने महीनों 30-30 ग्राम उस गलाजत को जमा किया है और उसकी कीमत लगी है करोड़ों डॉलर। मोबाइल सबके पास स्मार्टफोन है, चेक करिए, अल्लाह की कसम चेक करिए जाकर। क्या चेक करेंगे? आर्टिस्ट शिट। और जाके आप देखेंगे कि अजीब हकीकत है कि यानी वो जिसको हम जिसको इस्लाम ने नजिसुल ऐन करार दिया, जिसको नजिस करार दिया, अमा उसकी कीमत 30-30 ग्राम रखे है, उसकी कीमत लगी हुई है करोड़ों डॉलर। खुदा की कसम, अगर तरक्की ऐसी चीज़ों को खरीदती है तो हम इस्लामी जाहिल ही सही। भाई सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मैं जानबूझ के ये बात अर्ज कर रहा हूँ कि याद रखिए, दीन को छोड़ के तरक्की नहीं तनज्जुली होती है। जो तरक्की दीन के दायरे से निकल जाए वो तरक्की नहीं होती, तनज्जुली होती है। बेटी को लेके मैं अर्ज कर रहा था आपके सामने, बेटी को लेकर के जो माहौल बनाया गया है, कहीं ना कहीं बैकडोर से हमारे यहाँ भी ये चीज़ें आ जाती हैं। मैं जानबूझ के अर्ज कर रहा हूँ इस चीज़, बस एक छोटी सी मिसाल आपके सामने अर्ज करूँ कि हमारे यहाँ मर्द बड़े चालाक होते हैं, अपने मतलब की बात लेते हैं। मसलन बुजुर्गान को इसका तजर्बा बहुत होगा, हमारे यहाँ एक मसल कही जाती है कि जब किसी काम का इरादा करो तो औरतों से मशवरा करो और जो कहें उसका उल्टा करो। ऐसा है, औरतों से मशवरा करो और जो वो कहें उसका शाविर जौजा तक मुखालिफा, अपनी जौजा से मशवरा करो उसकी मुखालफत कर दो। आप गौर फरमा रहे, इस तरीके की रिवायात मौजूद है। मगर एक बहुत बड़ी हस्ती हिंदुस्तान में गुजरी, जनाब हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अब्बास साहब अल्लाह मकाम, बहुत बड़ी शख्सियत। अब तो लफ्ज़ अल्लामा भी ऐसा हो गया कि अब जाहिर है कि उसकी कीमत भी तकरीबन जाती है। कभी कभी मैं इस चीज़ को कहता हूँ, अगर लोग लकब की अहमियत को समझते तो हुज्जतुल इस्लाम के बाद फिर दूसरे लकब के लगाने की ज़रूरत ना पड़ती। सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले भाई, हुज्जतुल इस्लाम लिखने के बाद भी अलकाब की होड़ ये बता रही, या तो अभी आप हुज्जतुल इस्लाम को पहचाने नहीं हैं, क्या उसका मतलब है? क्या भाई, आप अगर अलकाब को पहचाने तो इसीलिए किसी आलिम का बड़ा खूबसूरत जुमला है कि जब लोग लकब शनासा होते थे तो अलकाब कम होते थे, अब लकब शनासा ही नहीं है तो फिर अलकाब की भरमार ही भरमार है। सलावत पढ़ते मोहम्मद आले मोहम्मद पर। तो मैं जल्दी जल्दी अर्ज कर दूं, बस 10 मिनट और, उसके बाद मैं रब्ते मसायब ले लूंगा। आप गौर करें इस चीज़ के ऊपर कि औरतों के सिलसिले से ये चीज़ मौजूद है, कि ये कहा जाता है कि आसार में भी है कि साहब आप औरतों से मशवरा करिए और उसके खिलाफ अमल करिए। देखिए बहुत ज़रूरी है कि जब आप रिवायात और अहादीस को लें तो उसकी वजाहत भी उन्हीं से लीजिए जिनकी ज़िंदगी कालल बाकिर और कालल सादिक कहते हुए गुजरती है। क्योंकि अगर हदीस लेंगे और इंटरप्रिटेशन अपना व्याख्या आपने अगर अपने से कर ली तो अंजाम बहुत ख़राब होगा, लिहाजा उन्हीं से लीजिए। एक बड़ा अच्छा उनका आर्टिकल था मुफ्ती साहब का, जो मैंने ज़ैनबिया की लाइब्रेरी में पढ़ा था, यानी काफ़ी टाइम हो गया, 2011 की बात है ये तकरीबन, 11 में, 10 या 11 नहीं 11 2011 में जब हालात ख़राब हुए सीरिया में। उस आर्टिकल में अब ये तासुफ़ का मकाम है कि मैंने उसकी फ़ोटो नहीं ली थी, मुझे उसकी फ़ोटो लेनी चाहिए, चूँकि उनके आसार तकरीबन अब ना के बराबर मिलते नहीं हैं जल्दी। तो उस आर्टिकल में उन्होंने इसकी बड़ी अच्छी वजाहत की कि ये जो इस तरीके की रिवायात हैं कि जहाँ कहा जाता है कि भाई औरतों से मशवरा करो और जो कहें उसके खिलाफ अमल करो, जबकि ये मैं आपको बता दूं कि ऐसे रिवायात के जब आप तह में जाएंगे तो आपको यही मिलेगा कि ये रिवायात कहीं बैक डोर से आई हैं।
पिछले दरवाजे से आई, मगर अब आई हैं। हदीसों की काला बाजारी हुई है तो तौजीह भी हम ही को करनी। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत इसकी तौजीह की, इस तरीके की जो रिवायात हैं इसको समझना ज़रूरी। या तो मैं बहुत ही जिगरे और हौसले के साथ इसको बयान कर रहा हूँ, अगर आप अपनी बात को पहुँचा ले गया तो मैं अपने आप को मुकद्दर वाला समझूँगा, कि यह बात यूनिवर्सिटीज़ में भी उठाई जाती हैं बच्चों के सामने, कि इस्लाम में तो औरतों के लिए ये है कि औरतों से मशवरा करो और उसके खिलाफ अमल करो। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत इसकी वजाहत की कि या तो ये रिवायात कुछ खास अहमक औरतों के पस मंजर में है। अब जरूरी थोड़ी कि हर एक का नाम यहीं से ले लें। एक सूरत। दूसरी सूरत उन्होंने, यानी पहले तो उन्होंने उसकी सनद पे बहस की, फिर उसके बाद जो मत में बहस की वो मैं आपको बता रहा हूं। दूसरी ये वजह बयान की कि दूसरी वजह ये है कि असल में एक जमाना था भाई कुरान मजीद की तकरीबन 350 आयात वो हैं जो औरतों के सिलसिले से गुफ्तगू कर रही हैं। मुझे एक अच्छा नतीजा देना है, खुदा के वास्ते मेरे साथ रहिए। 350 आयात कुरान मजीद में औरतों के सिलसिले से गुफ्तगू कर रही, उन तकरीबन 350 आयात में 150 आयात ऐसी हैं जो सिर्फ ये समझा रही हैं कि औरत भी एक इंसान है, औरत भी एक इंसान है। तो इसका मतलब उस दौर में ऐसा माहौल बना था कि औरत को इंसान ही, तो जहां औरत को इंसान ही न समझा जाता हो उस माशरे में क्या तालीम और क्या तरबियत, क्या तालीम और क्या तरबियत। या उन्होंने आगे भी और मिसाल और वाजे किया इस चीज़ को कि अगर मेरा बेटा है, लाख वो बेटा, मैं उसको बहुत ज़्यादा अजीज़ रखता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा दोस्त रखता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, इकलौता बेटा, जान निसार, माल फिदा, उस पर सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हूँ, लेकिन इत्तेफाक ये कि मुझे मेडिकल के सिलसिले से कोई मशवरा करना हुआ, तो अब वलो ये कि मैं उसको बहुत दोस्त रखता हूँ, मगर वो चूंकि अभी 17 साल का है, मेडिकल लाइन की इब्तिदा की है मसलन उसने, या मेडिकल लाइन के बारे में नाबलद है, तो मैं उससे कुछ पूछूंगा, हरगिज नहीं पूछूंगा, इसलिए कि अभी उसको तजर्बा ही नहीं है। लाख मैं उसको चाहता हूं तो क्या हुआ, मैं उसको दोस्त रखता हूं तो क्या हुआ, लेकिन मुझे अपनी जान भी तो प्यारी है, तो मैं उससे क्यों मशवरा करूंगा। मालूम हुआ कि अभी बच्चा फिक्री हवाले से चूंकि अभी मेडिकल लाइन में सिर्फ दाखिल हुआ है, उसको तजर्बात नहीं है, लिहाजा मैं उससे मशवरा नहीं करूंगा, अपनी मसले को कंसल्ट करूंगा किसी अच्छे डॉक्टर से। और यही उन्होंने इस बात को कह के वाजह किया कि असल में एक जमाने तक औरतें तालीम और तरबियत से महरूम थी। जब तक औरतें तालीम और तरबियत से महरूम थी तो इस्लाम ने कहा खबरदार, जब किसी अमरे मुहिम का इरादा करो तो औरतों से मशवरा ना करना। काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं। मेरे बच्चों मैं जवाब देना चाह रहा हूं इस चीज का कि अपने औरतों से मशवरा ना करना, मगर बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा देना और है, मगर इस नारे की लाज रखना और है। काश मैं अपनी बात पहुंचा ले जाऊं, इस नारे की लाज रखना और है। पैगंबर ने नारा दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अरे 67 हिजरी में करबला में इस नारे की हुसैन ने ऐसी लाज रखी, ऐसी लाज रखी कि जमाने का इमाम जनाबे जैनब के पास आके पूछ रहा है, ए फूफी अम्मा हम मद यहां रहे या मदीने जाए। इमाम ने मशवरा करके बताया, पहचानो औरतों से मशवरा करना ऐब नहीं है, जाहिलों से मशवरा करना ऐब है। भाई सलावत पढ़ गए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, बस या अल्लाहु अकबर। बेटी का, बेटी की बड़ी अजमत है, और मर्द सिर्फ अगर इस बुनियाद पे अकड़ा हुआ है कि हम मर्द हैं तो अफजल हैं, तो ये उसकी गलत फहमी। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाही अत्काकुम, तुम्हारे दरमियान अल्लाह के करीब सबसे ज़्यादा वो है, अल्लाह का महबूब वो है कि जिसके अंदर तकवा ज़्यादा है। मालूम हुआ अल्लाह से कुर्बत का मेयार मर्द औरत होना नहीं है, तकवा है। यही वजह है कि हमारे बुजुर्गान हमारे यहाँ ये दस्तूर, बस आखिरी बात और मैं मजलिस को तमाम कर रहा हूँ, यही वजह है कि हमने देखा हमारे यहाँ आदाब में भी यही बयान है कि जब शादी हो शब ज़ुफाफ, यानी जब पहली रात हो, तो उसके आमाल हैं अपने, आमाल व आदाब, और खुदा के वास्ते उन आमाल व आदाब को व्हाट्सएप और फेसबुक से न लें, उन आमाल व आदाब को उलमा की किताबों में तलाश करें।
या बस्ती में जो बुजुर्गान या जो माहिरीन मौजूद हैं उनसे राबता करें कि भाई उसके आदाब क्या हैं। नमाज है, दुआ है, ऐसे थोड़ी है कि बस सारी चीज़ें यूं ही चली आ रही। अभी भी एक दस्तूर हमारे यहाँ है कि मसलन जब दुल्हन आती है तो उसके पैरों को धुलाया जाता है, जौनपुर में धुलाया जाता है। यहाँ भी देखिए कुछ गर्दन ही, कुछ हाँ है कुछ ना है। अब यहाँ मेरे ख्याल में मतदान कराना पड़ेगा, सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब बेचारे जिन्होंने धोया है अब लोग उन पर हंस रहे होंगे, देखा जोरू के पैर धोए हैं इन्होंने। आपको सुन के हैरत होगी, आदाब इस्लामी में ये चीज़ मौजूद है कि अन अबी सईद अल खुदरी औसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि अली इब्ने अबी तालिब के सलावात पढ़ते मोहम्मद व आले मोहम्मद। बस मैं आखिरी बात और मजलिस को तमाम कर रहा हूँ कि पैगम्बर इस्लाम ने वसीयत की मौलाए कायनात से, या अली इज़ा अदखलता अलउरूस फी बैतिक फ़खला खुफ़हा। ऐ अली, जैसे ही दुल्हन को अपने घर में दाखिल करना पहले उसकी जूतियों को उतारना। अल्लाहु अकबर, पहले उसकी जूतियों को उतारना। वग़सिल रिजलैहा, और उसके बाद उसके पैरों को धोना। जनाब ये आदाब इस्लामी में है, ये सिर्फ बुजुर्गों की ऐसे नहीं बनाई हुई लाल किताबी बात है, नहीं ऐसा नहीं, आदाब इस्लामी। पैर धोएं उसके बाद क्या करें, यहां पर हदीस तमाम नहीं हो रही। उसके बाद पानी के लेगा वसुब्बल मा, और उसके बाद उस पानी को डालो मिन अव्वल दारिका इला अक्सा दारिक, यानी अपने घर के चारों कोने में पानी को डाल दो। अच्छा डालेंगे, यहां तक तो सुना होगा बाद लोगों ने, वजह क्या है? इनफाल तदालिका اخرج الله من بيتك 70 الف لون من الفقر, अल्लाह घर से 70,000 किस्म की के फक्र व फाका को बाहर कर देगा। मेरे जवानों, अल्लाह के वास्ते गौर करो, ये इस्लामिक लिटरेचर है कि जब ऐसा करोगे तो अल्लाह 70,000 किस्म के फक्र व फाका को दूर कर देगा। और हदीस यहां तमाम नहीं हुई। وادخل الله في بيتك 70,000 لون من البركه, अल्लाह तुम्हारे घर में 70,000 किस्म की बरकतों को भेजेगा। अब मुझे तवज्जो चाहिए आखिरी आदमी तक, यानी अगर किसी ने पैर धुलाया और पैर धुलाने के बाद उसके धोवन को चारों कोने में डाल दिया तो अल्लाह उसके एवज में 70,000 किस्म के फकर फाका को दूर कर देगा और 70,000 किस्म की बरकतों को दाखिल होगा। पता नहीं फातिमा अली के घर में कौन सी बरकतें लेके आई, पता नहीं फातिमा अली के घर में कौन सी बरकतें लेके आई कि सारी दुनिया ने सादात को मारा, सादात के खून से गारे बनाए गए, दीवारें खड़ी गईं, किले बनाए गए, मगर सारी दुनिया में नस्ले फातिमा चिल्ला चिल्ला के गए रही है। जो सारी दुनिया के लिए बरकत बने उसे अली कहते हैं, जो अली के घर की बरकत बन जाए उसे फातिमा कहते हैं। भाई सलावत पढ़ते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस मैंने गुफ्तगू को तमाम किया कि शहजादी फातिमा, आपका किरदार, आपका गुफ्तार हर माँ के लिए नमूने अमल और हर बाप के लिए नमूने अमल, इसलिए कि अगर फातिमा, अगर अली ना होते तो फातिमा का कोई कुफ, यानी ये एक अजीब चीज़ है कि अली के फजाइल पढ़ते जाइए और फातिमा की अजमत का अंदाज़ा करते जाइए। अली के फजाइल पढ़, यानी अगर वो बाबे मदीनतुल इल्म हैं तो फातिमा का दर्जा भी उससे कम नहीं है। यानी आप ये कह सकते हैं कि बादे रसूल अगर फजाइल में कोई अली की बराबरी कर सकता है तो वो फातिमा है। भाई सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इसीलिए मैंने इंतखाब भी इसी चीज़ का किया कि गुफ्तगू ऐसी थी, मेरे लिए सख्त मरहला था कि माँ और बाप दोनों के इसाले सवाब की मिली, ये जनाब फातिमा के हवाले से मैंने, और मैं अपनी गुफ्तगू को समेट रहा हूँ। फातिमा कौन? फातिमा यानी दिल दरस जाता है कि उलमा ने क्यों ताकीद की इन अय्याम में कि शहजादी का ही जिक्र किया जाए। अजब मुसीबत है शहजादी,
یقیناً پسمندگان کے لیے بڑا سخت مرحلہ رہا ہوگا کہ ایک طرف تو یعنی ماں کا جانا ہوا پھر اس کے بعد باپ کا جانا ہو گیا, دو لوگوں کا چہلوں میں ایک ساتھ ہو رہا ہے, مگر کم سے کم اتنا تو ہوا کہ انہوں نے ایک پرسکون ماحول میں اپنے مرحومین کے لیے ایصال ثواب کیا. رشتہ دار آئے, ناطے دار آئے, اہل محلہ آئے, لوگ آئے تسکین دینے کے لیے, لوگ آ کے ڈھارس بندھا رہے ہیں پریشان نہ ہو, قضا و قدر الہی, غور فرما رہے ہیں. یعنی انسان نے اس بات کو کہا کہ یہ تقاضائے محبت ہے, بلکہ تقاضائے انسانیت ہے کہ اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے پسمندگان کو حوصلہ بڑھایا جاتا ہے. اللہ رے فاطمہ جس کے لیے خود علامہ اقبال کریں کہ گر یہائے او زبالی بے نیاز, کہ فاطمہ وہ تھیں کہ جس کے آنسو بڑے انمول تھے, گر یہائے او زبالی بے نیاز گوہر افشاندی پدامانے نماز. فاطمہ وہ تھیں کہ جو دنیاوی مشکلات کے لیے نہیں روتی تھیں, مگر ہاں جب مصلے پہ آتی تھی تو زارو قطار روتی تھی. فاطمہ جب مصلے پہ آتی تھیں تو زارو قطار روتی تھیں, اشک اوبر چید جبرائیل از زمین, ہم چو شبنم ریخت بر عرش بری. جب فاطمہ مصلے پہ بیٹھ کے روتی تھی تو اللہ جبریل کو حکم دیتا تھا, جبریل جاؤ فاطمہ کے آنسوؤں کو لے آؤ, یہ دختر رسول کے آنسو ہیں, جاؤ ان آنسوؤں کو لے کے آؤ. اور علامہ اقبال کہتے ہیں یہ آنسو جناب جبریل خود لے کر کے جاتے تھے امانت کے دور پہ, اور مثل شبنم آسمان میں بکھیر دیتے تھے. ہائے وہ بی بی جس کے آنسو اتنے قیمتی تھے کہ جب فاطمہ, یقیناً بار بار میں کہوں کہ پسمندگان کے لیے لوگ آئے ہوں گے, صبر اور حوصلہ بندھایا ہوگا, میں جملہ ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, یقیناً ان کی مصیبت بہت بڑی ہے, مگر کیا ان کو انتظار کرنا پڑا کہ لوگ آ کے انہیں حوصلہ بندھوائیں؟ ہائے فاطمہ تین دن تک انتظار کرتی رہی. اجرکم علی اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے, سوائے غم محمد والے محمد کے. فاطمہ تین دن تک انتظار کرتی رہی مگر کوئی آیا نہیں. ہاں آئے مگر تسکین کے لیے نہیں, آگو لکڑیاں لے کر آئے. اجرکم علی اللہ, خدا ان آنکھوں پہ اپنی رحمتیں نازل کریں جو آنکھیں شہزادی کے غم میں اشکبار ہوں. یا آپ مجھے انصاف سے بتائیے کہ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے اور لوگ جاتے ہیں تو کیا ان کے یہ کہہ دینے سے مردہ زندہ ہو جاتا ہے کہ بھائی نہ گھبراؤ, پریشان نہ ہو, اہل محلہ تمہارے ساتھ ہیں, اہل وطن تمہارے ساتھ ہیں, باپ نہیں چلے گئے تو کیا ہوا, ماں چلی گئے تو کیا ہوا, بچوں کو دیکھو, بچوں کو سنبھالو, آپ کے ان جملوں سے کیا مردہ زندہ ہو جاتا ہے؟ کہا نہیں مردہ تو زندہ نہیں ہوتا, مگر پسمندگان کو حوصلہ مل جاتا ہے کہ کوئی ہے جو ہمارا غم گسار ہے, کوئی ہے جو ہمارا غم گسار ہے. بار بار ایک جملہ کہتا ہوں, جو لوگ آ کے یہ کہہ رہے تھے اے علی فاطمہ سے کہو یا دن میں رویا کریں یا رات میں رویا کریں, ہائے وہ بے حیا افراد یہ بھی تو کہہ سکتے تھے اے علی فاطمہ سے کہیے رسول کے بعد وہ تنہا نہیں ہے, یہ امت ان کے شانہ بشانہ ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. اور شہزادی کی مصیبت تو اچھا مصیبت ہے, وہ چاہے علی پر پڑی ہو کہ مولا کائنات کا جملہ ہے فاطمہ ارے تم تھیں تو میں اپنی مصیبتوں کو تم سے کہہ لیا کرتا تھا, اے فاطمہ تمہارے بعد قلہ صبری. اب فاطمہ کے بعد علی کہہ رہے ہیں کہ میرا صبر ایسا لگتا ہے کہ کم ہو گیا. اللہ اکبر. کبھی کبھی یہ عجب جملہ میں پسمندگان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ انتقال ہوا کیا پسمندگان کو, پسمندگان کے گھر سے جنازہ بھی اٹھا ہوگا؟ میں دست ادب جوڑ کے ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, یقیناً یہ ان کے لیے مصیبت بہت بڑی, بار بار ان کو تھوڑا سا سکون مل جائے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا جب جنازہ تیار ہوا تو آپ نے دیکھا, یا جونپور کے علاوہ کسی بستی کے بارے میں آپ نے سنا کہ بچے گئے ہوں اور جا کے بچوں نے کہا ہو چلیے ہماری ماں کا جنازہ تیار ہے, چلیے ہمارے باپ کا جنازہ اٹھنے کو تیار ہے,
मगर तारीख ने लिखा कि जब फातिमा का जनाजा तैयार हुआ हसनैन मदीने की गलियों में दरवाजे दरवाजे खास पे पहुंचे, चलिए चचा, अरे हमारे माँ का जनाजा चलने को तैयार है। अजरकुम अल्लाह, यकीनन ये गम बहुत बड़ा है, ये सदमा बहुत अजीम है। मुसीबतें यहाँ तमाम नहीं होती। मैं बार बार ये सोचता हूँ, उलमा से आप भी सुनते रहते हैं, एक जुमला मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ जो अल्लामा सियूती जलालुद्दीन सियूती ने भी लिखा कि कुल्लमा दखलत अला रसूलिल्लाह कामा इलैहा इजलाला, कि जब भी फातिमा पैगम्बर के बज़्म में आती थी पैगम्बर एहतराम में खड़े हो जाते थे, पेशानी का बोसा देते थे, वाजल सहाफी मजलिस से हाथों का बोसा देते थे और अपनी जगह से हटके फातिमा को वहां बिठा देते थे, फातिमा को उस मकाम पर बिठा देते थे। यही वजह है कि शेख अब्बास कुम्मी ने लिखा कि जब फातिमा दरो दीवार के बीच में आई कब्रे रसूल को लर्जा हुआ, अजब नहीं आवाज आई हो, ए मेरी बच्ची तेरे हाथों का बोसा देता था, तेरी पेशानी का बोसा देता था, मेरे बाद उम्मत ने तेरा क्या हाल किया। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। अरे अरबाब मकातिल कहते हैं बीबी कब्रे रसूल पे जाती थी, खाक उठा उठा के कहती थी सुब्बत अलैया मसाइबुन लव अन्नहा सुब्बत अलैयाम सिरला लयालिया, ए बाबा आपके पास बड़ी मुसीबतें पड़ी मगर दस्ती अदब जोड़ के कहूंगा शहजादी अली के गले में रसन बंधी, आप देख ना सकी, बद्दुआ के लिए हाथ बुलंद किए, अबुल हसन ने कहा सलमान फातिमा से कहो हाथ नीचे कर ले वरना रुए जमीन पर कोई बाकी न रहेगा। फातिमा ने अली की बात सुनी, हाथों को नीचे किया, फातिमा तो हाई है, अली के गले में रसन न देख सकी, हाय सनिक सटिजरी कूफा और शाम का बाजार, एक रसन है बारह गले हैं, कूफा और शाम का बाजार है, अय्यमुन कलबी यनकलिबून इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रदम बिकदाइही व तस्लीमन लिअम्र इलाही बिहक ज़हरा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सर्रिल मुस्तौदा फीहा व अलअदद अल्लज़ी अहद बिल मुक, परदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद आले मोहम्मद, हमारी इस इबादत को कबूल फरमा। अल्लाह जहाँ जहाँ भी शियाने हैदर कर्रारों की जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा, परदिगार मज़रात मुक़द्दसा की हिफाजत फरमा, बारिला जो जवानान मज़रात की हिफाजत कर रहे हैं उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा, बारिला जिन मरहूमीन के साले सवाब के लिए इस मजलिस अज़ा को बपा किया है उनके दर्जात को बुलंद फरमा, उनके गुनाहाने सगीरा और गुनाहाने कबीरा की मगफ़िरत फरमा, बारिला जो वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का दौर पूरा शोब है, हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, इस पूरी आलम इंसानियत को बहक मोहम्मद आले मोहम्मद इस वबा कोरोना से महफूज फरमा, हमारे बुज़ुर्ग मराज इकराम की हिफाजत फरमा, हम सब को सीरत अहले बैत अलैहि सलातो वसलाम पे चलने की तौफीक अनायत फरमा, जो मकरूज व गैब से उनके कर्ज़ों को अदा फरमा, जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार अनायत फरमा, जो बरसरे रोज़गार हैं उनकी रोज़ी में बरकत अनायत फरमा, बेहतरीन दुआई के बारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, उनके असहाब व आवान में हम सब का शुमार फरमा, एक मरतबा सूरह हम दो तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर मरहूम जनाब कल्बे हसन इब्ने मुमताज़ हुसैन और मरहुमा अकबरी बीबी बिनते अली हसनैन की अरवाह को इशारा।